नमस्कार, आज हम ज्ञानजस वाले स्कूल के विद्यार्थी आपके सामने पर्यावरण की एक संगीन समस्या जो है प्लास्टिक पर एक नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं। प्लास्टिक हटाओ, अपनी धरा को सुरक्षित बनाओ। तो देखते हैं क्या है आपके पास इस समस्या का हल। सुनो सुनो है दुनिया वालों, पॉलीथीन की अजब कहानी। सुनो सुनो है दुनिया वालों, पॉलीथीन की अजब कहानी। सुविधाजनक होती बड़ी है, परेशान भी करती बड़ी है। हम जीवों की तो मौत है निश्चित, पन्नी की भी मौत है निश्चित। जलाकर देखो विषैला धुआं, अब प्राण बचाने हम जाए कहाँ। मैंने मानी तुमने मानी, पर हम सबने नहीं न मानी। स्कूल की छुट्टी, अब मैं जाकर खूब खेलूंगा। क्या हुआ बेटा, इतना खुश क्यों हो रहे हो? आज मैं स्कूल की छुट्टी है ना। छुट्टी? अचानक से छुट्टी क्यों? कल रात बारिश हुई थी ना, पापा से भर गया पानी। अच्छा। टिंग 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 टिंग। हेलो? अरे बाप रे, पानी भर गया? क्या सारा सामान भी खराब हो गया? कल रात की बारिश की वजह से इतना पानी भर गया, भला इसका क्या कारण हो सकता है? इसका कारण हमें माँ मेरी टीचर कहती है, जो प्लास्टिक हम इधर उधर फेंकते हैं उससे नदी और नाले भर जाता है और पानी का बहाव रुक जाता है। हाँ आंटी, हमारी टीचर यह भी कहती है कि यह प्लास्टिक कभी नष्ट नहीं होती, अगर मिट्टी में दबाया तो भी नहीं। अच्छा, अब समझ आया। जो बारिश का पानी मिट्टी के अंदर जाना चाहता है, उसे ये पॉलीथीन नहीं जाने देता और मिट्टी को भी बंजर बना देता है। बिल्कुल सही, ये बहुत बड़ी समस्या है। आप, मैं और हम सब लोग इसके जिम्मेदार हैं। हम सब कैसे? पॉलीथीन को मत अपनाओ, ऐसी गड़बड़ मत दोहराओ। यदि फंसेगी तो हम भी फंसेंगे। पॉलीथीन को मत अपनाओ। हर्ष, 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 अरे क्या हो गया मेरी गाय का, क्या हो गया? कोई मेरी मदद करो। मैं धन्नो। अरे रामू, क्या हुआ? तुम क्यों रो रहे हो? मेरी गाय, मेरी धन्नो, पता नहीं क्या हो गया, कैसे मर गई। अब मेरे को ज्यादा कैसे होगा? बस 12 लीटर दूध देती थी, मैं तो लुट गया। हाँ, गाँव में यही चल रहा है, पशु पक्षी मर रहे हैं। पंचलाल की गाय भी ऐसे ही मरी थी। जांच में पता चला था कि उसके पेट से 10 किलो प्लास्टिक निकला। प्लास्टिक, इतना सारा प्लास्टिक है ये प्लास्टिक, भला क्या है ये प्लास्टिक? हाँ, मैं हूँ प्लास्टिक। गलियों में, चौबारों में, सड़कों में, खलिहानों में, सब जगह मेरा ही बोलबाला है। हाँ, मैं हूँ प्लास्टिक। मैं हूँ प्लास्टिक। चारों तरफ हाहाकार मचाया, तुम सबको अपना गुलाम बनाया।
को कहे ना और कपड़े की थैली को कहे हाँ। तो आप समझ आया आप लोगों को ये पॉलीथीन हमारी पर्यावरण को कितना नुकसान पहुंचा रहा है। इसलिए प्लास्टिक की थैली छोड़ो और कपड़े की थैली अपनाओ। ये कपड़े की थैली इको फ्रेंडली है जो हमारी पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाती है। ऐसी बहुत सारी थैली हम बच्चों ने मिलकर बनाया है और हमारी गैंजेस वैली स्कूल के मेलोत्सव जो 22 दिसंबर को है में प्रदर्शित करने वाले हैं। अब सब लोगों से निवेदन है कि आप मेले में आकर मेले की शोभा बढ़ाइए और हमारे द्वारा बनाई हुई इन इको फ्रेंडली चीजों को खरीदकर पर्यावरण को बचाइए। जो राशि हमें इन्हें बेचने पर मिलने वाली है वो राशि हम जरूरतमंद लोगों को दान देने वाले हैं। धन्यवाद।